वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा मोहम्मद हसन वद मोहम्मद अनवर। हसन बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका भी पहला टेस्ट है, तैयारी है आपकी बेटा? सर ठीक है, वेरी गुड। एक आपसे क्वेश्चन मैंने पूछना है, वर्ड पढ़ने हैं आपने। अच्छा बेटा मुझे बता दें कि ये क्लिप बोर्ड के अंदर ये एक बटन होता है सर इसका नाम क्या है और ये काम क्या करता है? ये मास्टर पेंट है। मास्टर पेंट जी देख लें। जी सर। अच्छा मास्टर पेंट। जी सर, ये ब्रश बना हुआ है। यस बुश बना। ठीक है, ये हम पेंट करने के लिए यहाँ पे होता है। ये बेटा इसको सही क्वेश्चन नहीं कहा जाएगा, आंसर नहीं कहा जाएगा। उसकी वजह ये है कि इसका नाम है फॉर्मेट पेंटर और ये किसी भी एक टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग किसी दूसरे टेक्स्ट पर अप्लाई कर सकते हैं इसकी मदद से। लेकिन खैर कोई बात नहीं, अभी तो जो है वो हम टाइपिंग को फोकस कर रहे हैं। फिर इस तरह के टेस्ट तो बाद में होते हैं। जहाँ पर आपने बैठना है बैठ जाए और फिर देखते हैं कि आप क्या हमें स्कोर देते हैं। शाबाश जी। पहला टेस्ट है हसन का भी। अभी आप देख लेंगे हसन हमें। वेरी गुड हसन, शाबाश। यार मैं तो नीचे देखता हूँ मेरा क्या बेटा इसके बाद आपकी बारी है। बोला अल्लाह चाहिए, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह का मुझे लगता है सर ने मुझसे मुश्किल वाला सवाल पूछा। सर में कॉपीराइट भी आएगा अगर मैंने कुछ किया है। रिकॉर्ड हो रही है। अच्छा रिकॉर्डिंग हो रही है, बोली नहीं। मुश्किल सवाल पूछने में क्या कॉपीराइट आ रही है? सर ये बताऊंगा आपको कैसे है। मुनव्वर चलें देख लेते हैं। वीडियो बन रही है। फिलहाल आप सीधे भी नहीं बैठे हुए हैं। बिल्कुल आपकी बॉडी भी है स्ट्रेट होनी चाहिए। शाबाश हसन, शाबाश। इधर आए जी, करीम आए हसन के। इसकी जो है वो खत्म होने वाली है अब। और ये भी चेक करें कि लॉन्ग पे हो रहा है टाइपिंग या नॉर्मल पे तो नहीं आ गया। लॉन्ग ही है। लॉन्ग है, वेरी गुड। इसका मतलब कंप्लीट करने लगा है हसन। शाबाश। एक गलती हो गई है, मुझे जरा स्कोर बोल दे। 42 एक मिस्टेक हो गई है। No, तो sir. मुझे काटनी है। मिस्टेक सर जी इसकी एक हो गई है। टोटल मिस्टेक्स कितनी थी सर जी 31। अच्छा जी 41 स्कोर आपको मिलेगा बेटा। 129 टाइम। यस। और 30 आपकी जो है वो मिस्टेक्स होंगी। 1 मिनट 29 सेकंड के अंदर आपने अपना बोर्ड कंप्लीट कर दिया है। हसन वेरी गुड बेटा। ये कोई इतना जो है वो बुरा स्कोर नहीं है, पास मार्किंग का स्कोर है। मुझे उम्मीद नहीं थी, हसन तो लेकिन वेरी गुड। शाबाश आपकी बनती है, ये बहुत ही बेहतरीन स्कोर है। शाबाश मेरा बेटा। ठीक है जी, चले जाए। थैंक यू जी, थैंक यू।